यहाँ इस पुराने मकान में ये कुतिया और इसके 3 बच्चे रहते थे। एक दिन अचानक से ये मकान गिर जाता है, जिसमें इसके तीनों बच्चे मलबे के नीचे दब जाते हैं, जिसकी वजह से ये कुतिया काफी परेशान हो जाती है। जब ये खबर एनिमल एड रेस्क्यू टीम को लगी, वैसे ही टीम मदद करने के लिए आ गई और उस मलबे को हटाने लगे। लेकिन माँ तो माँ ही होती है, साथ में वो कुतिया भी मदद कर रही थी ताकि जल्दी से जल्दी उसके बच्चे बाहर आ जाएं। काफी मुश्किलों और परेशानियों के बाद फाइनली उसके बच्चे मिल जाते हैं। बच्चे मिलते ही माँ सबसे पहले बच्चों को दूध पिलाती है, फिर वह उन तीनों बच्चों को और उसकी माँ को एक सेफ जगह पर रख देते हैं और उनकी जान बच जाती है। सैल्यूट है एनिमल एड टीम को।